हावड़ा से नई दिल्ली जा रही पूर्वा एक्सप्रेस शुक्रवार देर रात करीब 12:54 कानपुर से 15 किलोमीटर दूर रूमा कस्बे के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गई। ट्रेन दो हिस्सों में बंटने के बाद जोरदार आवाज के साथ पलट गई और 11 डिब्बे पटरी से उतर गए। अंधेरे में यात्रियों में चीख पुकार मच गई। हादसे में 20 से अधिक लोग घायल हो गए, जिनमें से 3 की हालत गंभीर बताई जा रही है। तीनों घायलों का इलाज हैलट अस्पताल में चल रहा है। इस हादसे के पीछे साजिश की आशंका को देखते हुए यूपी एटीएस की टीम जांच करने पहुंची। गौरतलब है कि हावड़ा से नई दिल्ली जा रही पूर्वा एक्सप्रेस शुक्रवार देर रात करीब 12:54 में कानपुर के महाराजपुर थाना इलाके से गुजरते समय रूमा के पास 2 हिस्सों में बंट गई, जिसके चलते गाड़ी पटरी से उतर गई। हादसे की जानकारी मिलते ही कमिश्नर आईजी, जिला अधिकारी, एसएसपी, 30 एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड और जिला पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। घायलों को काशीराम ट्रामा सेंटर और हैलट अस्पताल भेजा गया। हादसे के चलते अभी तक रेलवे की तरफ से 11 ट्रेनों को कैंसिल कर दिया गया है और कई का रूट डाइवर्ट किया गया है। मामूली रूप से घायलों को प्राथमिक उपचार के बाद व अन्य यात्रियों को विशेष ट्रेन से उनके गंतव्य तक भेजा जा रहा है। हादसे में डिब्बे पलटने से काफी दूर तक पटरियां उखड़ गई हैं। रूट पर रेल सेवा ठप हो गई है। पुलिस महानिरीक्षक कानपुर जोन आलोक सिंह ने रेल हादसे को लेकर बताया कि अभी तक किसी भी यात्री के हताहत होने की खबर नहीं है। पूर्वा एक्सप्रेस के पटरी से उतरने की जानकारी पर सेना की मदद ली गई। सेना के जवान अंधेरे में ही राहत व बचाव कार्य करने पहुंचे। इसके बाद जैसे ही शनिवार को सुबह की किरण के साथ उजाला हुआ, वैसे ही 45 लोगों की राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल की टीम मौके पर आ पहुंची। सेंट्रल स्टेशन पर दुर्घटना राहत ट्रेन की रेलवे द्वारा करा दी गई है। घटनास्थल से कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन ले जाने के लिए 15 रोडवेज बसों की व्यवस्था की गई। इसके साथ चिकित्सा उपकरण दुर्घटना स्थल के लिए रवाना हो गए हैं। पूर्वा एक्सप्रेस हादसे में गहरी साजिश की आशंका जताई जा रही है। इसके चलते यूपी स्पेशल टास्क फोर्स शनिवार सुबह तड़के कानपुर के रूमा स्थित दुर्घटनाग्रस्त स्थल पर पहुंच गए। टीम में शामिल कर्मियों ने गहनता से पटरी व आसपास के स्थल पर छानबीन की। इसके साथ ही गाड़ी के चालक व टीटी सहित गाड़ी में मौजूद स्कार्ट से भी पूछताछ करने से बात सामने आ रही है। हालांकि राहत कार्य व मलबा हटाने के बाद ही साजिश की आशंका का सही पता लगने के बाद एटीएस द्वारा कही जा रही है। आपने देखा है कि एक यहाँ पे बड़ा खतरनाक एक एक्सीडेंट ये अभी कुछ रेलवे का डिरेलमेंट हुआ है, तो इस पे हमारे यहाँ के सब लोग यहाँ पे पहुँच गए हैं। फोर्सेस ने वैसे अपना एक बार पूरा अपना रेकी पूरा कर लिया है। अभी जो उन्होंने अभी देखा हुआ है, इसमें कोई कैजुअलिटी होने की तो सूचना नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के घायल होने की और फ्रैक्चर होने की सूचना मिली है, जिनको रवाना कर दिया गया है। एनडीआरएफ को भी जो है इसलिए सूचित कर दिया गया है। रेलवे की अथॉरिटी से भी बात हो गई है। उन्होंने बताया है कि ट्रेन लगाएंगे यहाँ से कानपुर से जो इन यात्रियों को दिल्ली पहुँचवाने के लिए, और यहाँ से हम अभी बसेस का इंतजाम कर रहे हैं, जिससे कि जो यात्री यहाँ से जाना चाहते हैं उनको यहाँ से कानपुर सेंट्रल तक पहुँचवा दें।